हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मैं हूं अचिंत हाजरा। आज ये पेंटिंग्स जो आपके बाएं ओर है और टाइम लैप्स है ताकि आप बोर ना हो जाए। और कुछ इस तरह से मैंने पेंसिल्स को पकड़ के कर रहा हूँ ड्राइंग। इस तरह से पकड़ने से आपके बाजू जो है शोल्डर से स्विंग करता है। शुरू शुरू में आपको दिक्कत आएगा, बाद में कॉन्फिडेंस आ जाएगा। मोटे मोटे शेप ड्राइंग लेने के लिए इस तरह से पेंसिल पकड़ के बड़ा आसानी से हम कर सकते हैं। और जब बड़ा सब्जेक्ट हो, बड़ा पेपर हो, तब इस तरह से पकड़ने से आसान हो जाता है ड्राइंग को करना। इस पेंटिंग में हम दो चीज़ को ध्यान रखेंगे। एक तो डेप्थ है और एक रिफ्लेक्शन, और एक चीज़ है जो लाइट एंड शेडोज़। कोई भी पेंटिंग में ये तीनों चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है, और ये तीनों चीज़ रहने से वो पेंटिंग सुंदर बन जाता है ऑटोमेटिकली। मैं पेपर यूज़ किया बाओहोंग, जो मेड इन चाइना है, 300 GSM आर्टिस्ट क्वालिटी। ये आपको ऑनलाइन पे मिल जाएगा, नीचे मैं लिंक दे दूँगा। काफ़ी अच्छा पेपर है। तकरीबन 300 रुपया के अंदर, 300 रुपीज़ के अंदर है इसका कॉस्ट, एक पीस फुल सेट। और मैं कलर यूज़ कर रहा हूँ मिशन गोल्ड। मिशन गोल्ड में एक दो कलर जो है वो कैमल आर्टिस्ट वाटर कलर का है। और इसमें मैं मास्किंग फ्लूइड यूज़ करूँगा। काफ़ी छोटे छोटे हाइलाइट्स है, उसको अच्छी तरह मेंटेन रखने के लिए मास्किंग फ्लूइड का यूज़ करूँगा। इस तरह से धीरे धीरे मैंने ड्राइंग को करते जा रहा हूँ। और इस तरह से सब्जेक्ट जब आप चूज़ करते तो आपको पर्सपेक्टिव का कभी ध्यान रखना पड़ता है। ये मास्किंग फ्लूइड जो है गैफ्रीगाम का है, अमेज़न से मैंने लिया था। एकदम जो मेन मेन हाईलाइट पॉइंट है, थोड़ा थोड़ा वहाँ पे मैं इसको लगा लूँगा ताकि पेंटिंग्स मेरा ख़राब ना हो जाए। ये आप पेपर वाइट छोड़ के भी काम कर सकते हैं, थोड़ा सा संभल के करने से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। और जो लाइनिंग वगैरह वो आप वाइट कलर से भी आप कर सकते हैं लास्ट में, एंड में।
और ड्राइंग आपका एकदम क्लियर होना चाहिए। जब तक आपका ड्राइंग क्लियर नहीं होगा, आप कलर जब भरेंगे तो भी आप कंफ्यूज रहेंगे कहाँ पे क्या कलर यूज़ करेंगे। तो ड्राइंग बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। इस तरह से मैं छोटे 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 हाईलाइट जो दिख रहा है बिल्कुल वाइट वाइट है, उनको मैं मेंटेन करने के लिए मास्किंग फ्लूइड का यूज़ कर रहा हूँ। मास्किंग फ्लूइड हमेशा आप पुराना ब्रश, ख़राब ब्रश से करें। अच्छा ब्रश आपको ख़राब हो जाएगा नहीं तो। काफ़ी छोटे छोटे बोट्स वगैरह है, हाईलाइट छोटे छोटे पॉइंट है। और इस तरह से जब आप समझ के काम को करेंगे तभी आपको काम में दिखेगा। वो शॉर्टकट में कुछ नहीं हासिल होता है। हर चीज़ में आपको समय देना होता है, तभी वो चीज़ आपको ठीक से हो पाता है। चलिए मैं कलर शुरू करता हूँ। स्प्रे बोतल, टिश्यू पेपर आपके पास होने से बेहतर अच्छा है। कहीं कलर रिमूव करने से काम आता है। स्प्रे बोतल से आप कलर की हार्डनेस कई बार हम कम कर सकते हैं, स्प्रेड करा सकते हैं कलर को। और यहाँ पे मैं पानी लगा के करूँगा स्प्रेड करने के लिए कलर को। और वहाँ पे पानी में लगाए नहीं जहाँ पे मैं एकदम पोर्ट मेरा वाइट है। येलो वाकर का वॉश के साथ मैं फ्रेंच अल्टामेरिन का एक मिक्स करके कलर मैं नीचे उतर रहा हूँ। ऊपर भी मैं फ्रेंच अल्टामेरिन यूज़ किया आसमान में। यहाँ पे फ्रेंच अल्टामेरिन के साथ लेवेंडर को यूज़ किया। मैं रेफरेंस फ़ोटो पे कलर के अकॉर्डिंग में कोशिश कर रहा हूँ। डेप्थ में जब काम करेंगे आप स्काई लाइन में, तो आप वेट एंड वेट पे कोशिश करें करने की, ताकि वो स्प्रेड होता रहे और अपने आप में एक खूबसूरत सा लुक आए। पहले तो हमें समझना है हम दिखाना क्या चाहते हैं, तो ज़रूरी है। मैं यहाँ पे मेरा फोकल पॉइंट मेरे सामने का 3 बोर्ड है। 3 बोर्डों में जो लाइट है उसका रिफ्लेक्शन है, ये मेरा मेन है। तो इस पे मैं फोकस करूँगा ज़्यादा। ये टाइम लैप्स है और आप आराम से काम करिएगा। और अभी आपको अच्छी तरह दिख रहा है, जो मास्किंग फ्लूइड मैंने यूज़ किया था वो वाइट लाइंस ढेर सारे, तो अभी आपको शायद दिख रहा है अच्छी तरह।
परमानेंट रेड एकदम हल्का वॉश, रेफरेंस फ़ोटो भी वही कह रहा है, हल्का कलर है। एंड बोट में मैं थोड़ा थोड़ा कलर लगा लूँगा। फर्स्ट वॉश में कंप्लीट चारों तरफ कलर एक बार हो जाना चाहिए। और यहाँ पे मैं वेट एंड वेट पे मैं और कुछ कलर ऐड कर रहा हूँ थोड़ा डार्कनेस के लिए। और मैं ध्यान रखा हूँ ऊपर सूखने से पहले मैं वो कलर यूज़ करते गया, और बहुत ज़्यादा गीला होने से ज़्यादा स्प्रेड करेगा, तो इसलिए मैं नीचे और काम कर रहा था। पूरा पेपर पे आपके ध्यान होना चाहिए। और पेंटिंग बनाते टाइम आप अपने मोबाइल से सेल फ़ोन से आप अच्छी तरह उसको फ़ोटो खींच के उसको देखिए, ताकि आपको थोड़ा उसकी कंडीशन आपको समझ में आ जाएगा। अच्छा हो रहा है, कुछ गलती तो नहीं हो रहा, आपको दिख जाएगा वहाँ पे। इस तरह से एक फर्स्ट वॉश हम कवर करते हैं, बस वाइट स्पेस को छोड़ के। काफ़ी हल्का कलर मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि ये जो छोटे छोटे बोट है ये भी दूर है। लेफ़्ट साइड का वो कलर यूज़ करने से क्या हुआ, जो वाइट बोट है वो उभर के आया थोड़ा। ये भी एक ज़रूरी बात है कि आपको उभरने के लिए बैकग्राउंड में भी कुछ कलर ऐड करना पड़े तो कर सकते हैं आप। फर्स्ट वॉश के साथ साथ मैं कुछ कलर और ऐड करते जा रहा हूँ। हो सके तो यहाँ पे आप सुखा के भी कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है। बट ये अलग अलग जगह पे काम कर रहा हूँ तो एक तरफ से सूखता भी जा रहा है, तो मुझे कुछ दिक्कत नहीं आ रहा है। कुछ ज़्यादा ढक गया था बोट का आगे वाला हिस्सा, तो मैं ब्रश को गीला करके रिमूव कर लिया। सामने जो बोट में कलर है वो टर्कोइश ब्लू के साथ मैंने टर्कोइश ब्लू ही है वो,
सामने जो 3 बोर्ड है मैं उसको अच्छी तरह इनको कलर करूँगा, अच्छी तरह मेंटेन करूँगा। ये मेरा फोकल पॉइंट होगा। इस पेंटिंग में तीनों चीज़ शामिल है, डेप्थ भी है, लाइट एंड शैडोज़ भी है, रिफ्लेक्शन भी है, तो काफ़ी मज़ेदार पेंटिंग बनता है। इस तरह से मैं शायद इसीलिए मैं ज़्यादातर बोर्ड का काम करता हूँ पेंटिंग। और ये मैं रिफ्लेक्शन में कलर यूज़ किया है सैप ग्रीन, टर्क्विश, परमानेंट रेड, फ्रेंच अल्टरमेरिन, पेंस ग्रे। ठीक बोर्ड के नीचे वाला हिस्से में थोड़ा सा ज़्यादा डार्क कलर छोड़िएगा, जो आप यहाँ पे शेडो रिफ्लेक्शन जब इस तरह से आप फील करते हैं, बोर्ड के अंदर की हिस्सा जो नीचे वाला हिस्से में थोड़ा सा डार्क कलर इसी गीले गीले हालत में आप अप्लाई कर दीजिएगा, ताकि वो उसी समय स्प्रेड भी हो जाए और अच्छा भी देखने लग जाए। इस तरह से हल्का हल्का। और यहाँ पे अच्छी तरह सूख भी गया था पेपर। रेफरेंस फ़ोटो को अगर अच्छी तरह देखेंगे तो वहीं से आपको दिख जाता है कहाँ पे कितना कलर यूज़ करना है। बस कलर आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट है जो ड्राइंग, ड्राइंग बहुत इम्पोर्टेंट है। ड्राइंग अपने ठीक रखना है। यहाँ पे मैंने फ्रेंच अल्टामेरिन, पेंस ग्रे एंड स्कारलेट लेक को यूज़ किया है डार्क कलर के लिए। पुलिया या जो भी उसके नीचे अंधेरा वाटर का रिफ्लेक्शन।
ओके, एक ज़रूरी सूचना है और वाटर कलर आर्टिस्ट के लिए, जो भी दिल्ली के आसपास है, दिल्ली में ओलंपिया आर्ट में कंपटीशन है वाटर कलर ऑन द स्पॉट, और उसके लिए कोई फीस नहीं है। और आप ओलंपिया आर्ट 2019 इस मेल आईडी पे आप अपना नाम दर्ज कराए, उम्र दर्ज कराए। स्मॉल छोटा सा मॉब्रस है, राफेल का है, 3/0 नंबर है। छोटा है, काफ़ी अच्छा काम करता है। लेकिन टोटल पेंटिंग्स टाइम लगा था 1 घंटा 15 मिनट, तो उसको मैंने आधा घंटा में लेके आया टाइम लैप्स करके, ताकि पूरा देख पाए आप कम से कम समय में। मेरे कुछ वीडियोस फुल पूरा भी है, तो आप वहाँ भी आप देख सकते हैं। कुछ इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट कंपोजिशन में काम करने से काफ़ी नए नए सिचुएशन आपके सामने आता है, और सीखने के लिए बहुत अच्छा होता है। वाटर कलर में ख़ास मज़ा ये है, कम से कम काम करके बहुत सारे इफ़ेक्ट हम दिखा सकते हैं।